एक सिंपल कप सिरप और 22 मासूम बच्चों की जान चली गई। ये बात सामने निकल कर आई है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले से। ये सिरप तमिलनाडु के श्रेयसिंग फार्मा ने बनाया था, जिसमें 48% डाई एथिलीन ग्लाइकोल मिला, जो ये एक टॉक्सिक केमिकल है जिसका रियल में यूज गाड़ियों के इंजन में होता है, जिसको वह जमने से बचाता है। लेकिन जब कोई डाई एथिलीन ग्लाइकोल लेता है तो ये पेट में जाकर बॉडी के लिए जहर बन जाता है, जो किडनी फेलियर का मुख्य कारण बनता है। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ये सिरप प्रेस्क्राइब किया और अब दोनों डॉक्टर और कंपनी ओनर अरेस्ट हो चुके हैं और ये 5 स्टेट्स में कोल्ड ड्रिप बैन हो चुका है। फैक्ट्री सील हो गई है। WHO भी अलर्ट हो गया है, क्योंकि ये सिरप दूसरे कंट्रीज में भी गया था